दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर एक बार पुनः हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, माताओं, भाई बहनों, कान में आवाज़ की एक बहुत ही विकट समस्या है और आपने देखा होगा 20-20 साल से लोग इस बीमारी से ग्रसित हैं और लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी वह ठीक नहीं हुए हैं। तो इस बीमारी से हम कैसे निजात पा सकते हैं, इससे हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं, और वह भी सिर्फ 2 मिनट में आप इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। अब आप कहेंगे सर यह झूठ है, तो फिर हम आपसे कहते हैं कि जिस किसी को यह बीमारी है 10 साल हो गई हैं, 5 साल हो गई हैं, तो हम आपको आपके खाते में उस मशीन के रुपए भेज देंगे। फिर आपसे हम लाइव वीडियो बात करेंगे और 2 मिनट में आपकी कान की आवाज़ बंद हो गई, लाइव ही बात करेंगे आपसे। फिर आपसे दोबारा पूछेंगे 2 मिनट बाद और यही भी बताएंगे कि इस मशीन का प्रयोग कैसे करना है। और आपकी आवाज़ बंद हो जाती है तो फिर आपको श्रद्धापूर्वक हमारी फीस भी देनी होगी, क्योंकि 150 रुपये तो हमारी मशीन के आपके पास पहले ही पहुंच चुके हैं। और इसके अलावा आप श्रद्धापूर्वक कितना देना चाहते हैं, 300, 500, 1000 रुपये, वो आप श्रद्धापूर्वक दे सकते हैं, एक फीस के तौर पर दे सकते हैं। और आपको इस मशीन को कैसे प्रयोग करना है वो एक मेन मुद्दा है। आपने सुना होगा व्यायाम क्या होता है। अगर हम व्यायाम शब्द का संधि विच्छेद करते हैं तो विधन आयाम होता है। जिस तरह जो दोलन घड़ी होती है वो आयाम के सिद्धांत पर कार्य करती है। मतलब अगर आपने इधर को गर्दन झुकाई तो फिर आपको गर्दन इधर को झुकाना है, इसे बोलते हैं आयाम। अगर आपने ऐसे गर्दन की तो फिर आपको फिर ऐसे भी गर्दन करनी है। अगर आपने इस तरह से व्यायाम किया तो ही आपको लाभ होता है, अन्यथा व्यायाम का कोई लाभ नहीं होता है। अब बात करते हैं, जैसे आप में से कई माताएं बहनें, चाचा चाची वीडियो देख रहे होंगे, तो किसी को यह बीमारी काफ़ी दिनों से है। हम फ्री में आपका इलाज कर रहे हैं। कैसे? किसी को 10 साल से बीमारी है, आप अपना हमें अकाउंट नंबर, पे नंबर दें, फ़ोन पे नंबर दें, उसमें हम उस मशीन के पैसे आपके भेज देंगे। आप मशीन मंगा लेंगे, फिर हमसे आप व्हाट्सएप पर लाइव वीडियो कॉल करेंगे और हम आपको बताएंगे ऐसे ऐसे इसका यूज करना। और आपकी आवाज़ बंद हो जाती है तो आप फिर हमें तुरंत ही मशीन के पैसे और जो हमारी फ़ीस है अपनी श्रद्धापूर्वक आप हमें भेज सकते हैं। पहली बार आपने देखा होगा कि ऐसा कोई डॉक्टर है कि आप इलाज कराने जाते हैं, वो आपको पहले पैसे देता है, लो। उसको अपने आप पर इतना विश्वास है, जब चिकित्सक को अपने आप पर विश्वास है कि हम आपकी बीमारी का इलाज कर सकते हैं, तभी वह इस तरह का रिस्क ले सकता है। क्योंकि जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो पहले वो फीस ले लेते हैं, तब वो आपसे बात करते हैं। हम तो आपको अपनी तरफ से पहले पैसे दे रहे हैं कि आप मशीन खरीदो, आप ठीक हो जाओ, तब हमें पैसे दो। इससे ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं? हमें तो विश्वास है कि आपकी 10 साल की बीमारी 2 मिनट में दूर होने वाली है। अब आपका फ़र्ज़ बनता है कि हमें मशीन के अलावा आप और श्रद्धापूर्वक हमें पैसे दें। मशीन का प्रयोग कैसे करना है वो हम देखो आपको अभी बताते हैं। तो अभी हम आपको मशीन दिखाते हैं। तो देखो, ये मशीन है। ज़्यादा हमें आपको नहीं समझाना है, फालतू बातें क्या करनी हैं, मेन मुद्दे पर आते हैं। यह जो मशीन है, यह रक्त संचार, जो ब्लड सर्कुलेशन है, उसको सही करती है।
तो जब आपको कान में आवाज़ आ रही है तब आपको इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा कभी भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप सुबह जग करके जो भी आप काम करते हैं वो काम करके आप करते हैं व्यायाम, तो इस मशीन का हम प्रयोग करेंगे तो पहले हमें व्यायाम करना है। हल्का फुल्का व्यायाम आप 5 मिनट कर लीजिए। हल्का फुल्का व्यायाम आप 5 मिनट कर लीजिए। 5 मिनट व्यायाम करने के बाद आपको इस मशीन का प्रयोग करना है। इसी तरह जब आप शाम को इस मशीन का प्रयोग करेंगे तो मशीन का प्रयोग करने के पहले आपको हल्का फुल्का जो भी हो 5 मिनट आपको व्यायाम करना है। ये ध्यान रखना। व्यायाम करने के बाद आपको इस मशीन का प्रयोग करना है। वो कैसे करते हैं आपको बताते हैं। माना कि हमने 5 मिनट व्यायाम कर लिया। अब इस मशीन का यहाँ बटन है, ये अभी बंद है। अगर हम देखो इसको थोड़ा ऊपर करते हैं तो ये चालू हो जाती है, और ऊपर करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो आपको जो मशीन है हाई पर नहीं रखना है, आपको लो पर रखना है। ये लो है। जब इसकी जो सेल हैं वो डिस्चार्ज होने लगती हैं तो फिर आप इसको हाई कर सकते हैं, तो इसमें क्या है, ज़्यादा कंपन उत्पन्न होंगे। अब इसको प्रयोग करना है वो भी आप देख लो। व्यायाम करने के बाद आप बिल्कुल शांतिपूर्वक बैठ जाओ। कुछ भी नहीं करना है आपको, शांतिपूर्वक बैठ जाइए, कुर्सी पर बैठ जाइए। और इस मशीन का प्रयोग आपको खुद ही करना है। कोई दूसरा व्यक्ति इस मशीन का प्रयोग करके आपको ठीक नहीं कर सकता है। इस मशीन का प्रयोग आपको खुद ही करना है, आपको सेल्फ करना है। जैसे कि हमने व्यायाम कर लिया है, अब हम मशीन को चालू करते हैं। और कैसे करते हैं देखो। यहाँ पर आपको देखना है कि अधिकतर कंपन कहाँ आ रहे हैं। हम ऐसे कर रहे हैं चालू करके, तो आपको इस तरह से यहाँ पर कहीं पर बैलेंस करना है कि अधिकतम कंपन, अधिकतम वाइब्रेशन उत्पन्न हो। आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इस मशीन को कहाँ पर लगाने से अधिकतम कंपन उत्पन्न हो रहे हैं। ठीक है, देखो 2 मिनट देखते हैं। हमको यहाँ पर कंपन उत्पन्न हो रहे हैं, तो हम यहाँ पर इस मशीन को लगाए रहते हैं। जब तक लगाए रहते हैं, जब तक वो कंपन बंद नहीं हो जाते हैं। और आपका जो कान है यहाँ पर बहुत अच्छा महसूस होता है। तो आप समझ जाओगे कि जहाँ अच्छा महसूस हो रहा है वहाँ पर आपको इस मशीन को लगाए रखना है। जब तक वो जो आपको अच्छा फील महसूस हो रहा है वो बंद नहीं हो जाता है। फिर आपको ऐसे करना है, फिर आपको ऐसे करना है, फिर आपको ऐसे करना है, फिर आपको यहाँ पर धीमा दबाना है और ऐसे करना है। फिर पुनः ऐसे आपको वो आवाज़ आनी है जहाँ आपको ज़्यादा कंपन महसूस हो। तो अभी कंपन हमको जहाँ महसूस होंगे वहाँ हम मशीन स्थिर रख देंगे। तो यहाँ पर हमको ज़्यादा कंपन आ रहे हैं, हमने मशीन यहाँ पर स्थिर रख दी। फिर आपको ऐसे करना है, फिर आपको ऐसे करना है, और फिर आपको ऐसे करना है, और फिर आपको ऐसे करना है। ऐसा करने के बाद आपको ऐसे करना है। ऐसा करने के बाद आप खुद ही देखेंगे आपकी आवाज़ 2 मिनट में बंद हो जाती है। कैसे भी आपके कान में आवाज़ आ रही है, 2 मिनट के बाद
आपकी कान की आवाज़ बंद हो जाती है। बस आपको ध्यान रखना है कि ये मशीन वहाँ पर लगाना है जहाँ आपको ज़्यादा कंपन महसूस हो। इस तरह आप देखते हैं आपकी आवाज़ एकदम बंद हो जाती है। 10 साल की बीमारी है, 20 साल की बीमारी है, आप एक बार करके देखिए। पैसे हम आपके खाते में भेज देंगे। पहले हमें इतना विश्वास है कि आपकी आवाज़ बंद हो जाएगी, और अब आपका फ़र्ज़ बनेगा बाद में कि हाँ आपकी आवाज़ बंद हो गई है तो हमारे पैसे आप हमें वापस भेज दीजिए, और जो फ़ीस होती है वो भी हमें भेज दीजिए। और इस मशीन का प्रयोग कब करना है, ध्यान रखो, जब आपके कान में आवाज़ आ रही है। जब नहीं आ रही है तो इसका प्रयोग नहीं करना। समझ गया बात? जब आपके कान में आवाज़ आ रही है तब आपको इस मशीन का प्रयोग करना है।